अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं बर्ड्स लवर आपके साथ फिर एक बार एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूं, जिसमें मैं आपके साथ शहबाज भाई का बर्ड्स फार्म शेयर करने वाला हूं, जो कि बहुत ही जबरदस्त और बहुत ही खूबसूरत है, जिसके अंदर हजारों के करीब बर्ड्स हैं। यहां तक कि शहबाज भाई को खुद भी नहीं पता कि उनके केज के अंदर कितने बर्ड्स हैं। इनके शौक का अंदाजा आप इनके बर्ड्स और इनके केजेस से लगा सकते हैं। शहबाज भाई अभी एक और भी बर्ड सेटअप बनाने वाले हैं, जो कि बहुत ही जल्द मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो चले देखते हैं शहबाज भाई का सेटअप, इस उम्मीद के साथ कि आप तमाम व्यूवर्स को पसंद आएगा, और अगर आप लोगों को पसंद आए तो उनकी हौसला अफजाई के लिए कमेंट्स और लाइक जरूर कीजिएगा।